जा कुआ में सफर बे काजे देखो मैं होगा ठाड़ो, और जा कुआ को पानी इतो ठंडो है कि मुँह लगल लगो जाड़ो। अब जा कुआ की सीमा देखो मैंने लाई लांग, और सफर बे काजा देखो मैंने कुआ में लगाई छलांग। जैसे ही मैंने कुआ में छलांग लगाई तो मेरे सबरे गोई हो गए मुँह से दूर, अगर बे मेरे नीचे आ जाते तो हो जाते चकनाचूर। कुआ के पानी में अंदर जाके मैं पूरी छानबीन कर लाओ, और देखो जा कुआ को पानी मैंने कैसो मचाओ। और कुआ में सपरे में भैया बहुत ही मजा आता।